गाड़ी तो हिलने भाई छिड़ी जाएगी, बाद में भिड़ जाएगी, जहाँ से छिड़ी जाएगी। तो वीडियो बना रहा है, बोलो क्या कर रहा है। हाँ अरे माल तो बहुत डल रहा है यार, तो यही डल रहा था, नहीं डल रहा है ना, वीडियो बना रहा है। बहुत है वो माल तो यहाँ ना। नहीं जनरल वीडियो बनाना पड़ेगा। हाँ डल है ऊपर में खड्डे रहे जो या बनो बना जैसे उनकी डिलीवरी भी 2-3 मंजिल पे चढ़ा दें डिलीवरी से। हाँ चौका का था नीचे मकान का था तो वो मिट्टी ऊपर चढ़ा 4 इंच में छत पर तीनों मटेरियल मिट्टी बिल्डिंग पे चढ़ा दे, मंजिला होगा। भाई ने सही करो बेचारा, गाड़ी उधर खड़ी करके आए। भाई तुम्हारा में टाइम नहीं लगी आएगा थोड़ा खत्म माल और भाई तो यार वो ऑर्डर है 4 इंच छत में 1100 स्क्वायर फीट में लगा हो जाता 4 इंच डाल दो जो 8,000 या डबल कर लो। हाँ बस जाते 600 स्क्वायर फीट। अरे जो बाप हाल पहिया का ना इतना ही। हाँ बस 600 स्क्वायर फीट में होगा, 10 बाई 30 की जगह हो गई लगभग, लेकिन डबल मान ले 20 बाई 30 600 स्क्वायर फीट 1000 स्क्वायर 2 गाड़ी में 1000 स्क्वायर फीट तो मकान आराम से बन जा। 2 गाड़ी मटेरियल में 1000 स्क्वायर फीट तो मकान बन गया। और का फालतू में मर जा रहा, ठेकेदार में पैसे दे दे रहे।